हेलो दोस्तों। और आप देख रहे हैं ये ब्रोफेंटल सिरप है। सभी मेडिकल स्टोर में आपको आसानी से मिल जाती है। जी हाँ दोस्तों, ये सिरप जो है बहुत ही एक तो एक डुप्लीकेट जो मार्केट में आती है। कोई भी सिरप लेते हो बहुत ही मार्जिन वाली सिरप होती है, जो आप लोग को बिल्कुल काम का सिरप नहीं होता है। पैसा उतना ही लिया जाता है लेकिन काम ना के बराबर होता है। 50% किसी को अगर अच्छा हो गया बस उसी में सीमित रहते हैं। लेकिन ये सिरप है, इस कंपनी का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। ब्रोफेंटल सिरप, जब भी आप खांसी का दिक्कत हो, कफ निकल रहा हो, गीला खांसी, तो आप ये सिरप ज़रूर लें। एक बार पी के ज़रूर देखिए। ज़्यादा इसका एमआरपी भी नहीं है। आपको 90 रुपये में 100 ml आपको मिल जाती है। हमें ये डॉक्टर ने बांटने के लिए दिया है सैंपल के रूप में, तो मैंने अपने घर पे रखा हुआ है जिससे। और बच्चे के लिए भी सेफ़ ये मेडिसिन है, इसमें डेक्सामेथासोन नहीं है। तो आप 6 साल के बच्चे को आराम से दे सकते हैं। 1 साल से लास्ट तक के बच्चे को, बड़े को दे सकते हैं ये सिरप। देख लीजिए, सिरप का नाम है ब्रोफेंटल सिरप। और ऐसे वीडियो के लिए हमें फॉलो ज़रूर करें दोस्तों। मैं हर रोज़ आपके के लिए जो आपको फ़ायदा हो, मैं वो मेडिसिन आपको बताऊंगा। आपको अगर कोई दिक्कत हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। मैं आपका हल करने का कोशिश करूंगा, क्योंकि मैं 17